दोस्तों 26 साल का ये लड़का जेम्स कुक है जो ड्राइंग करते हैं। ड्राइंग करने के लिए ये लड़का किसी भी प्रकार के पेंसिल या किसी अन्य सामग्री का यूज़ नहीं करता है। तो चलिए ये कैसे ड्राइंग बनाते हैं ये देखते हैं। ड्राइंग बनाने के लिए जेम्स यूज़ करता है एक पुराना टाइपराइटर। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने सही सुना, टाइपराइटर।